आपका स्वागत है। और आज मैं बनाने जा रही हूँ KFC वाला चिकन, फ्राइड चिकन, जो बहुत ही टेस्टी बनता है क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है और बाहर का बच्चे नहीं खा सकते हैं। तो मेरे बच्चों ने फरमाइश की, मम्मी आप ये KFC वाला चिकन बनाए, तो आज मैं वही आपको बना के दिखाऊंगी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब, हम घर में भी बना सकते हैं बिल्कुल वैसा ही। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं KFC वाला फ्राइड चिकन। तो चलिए दोस्तों, हम ये चिकन को धोना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर ये चिकन जो लिया है मैंने, ये 2 किलो चिकन है ये, और इसमें लेग और इस तरह के पीस है, ये मैं आपको दिखा रही हूँ। और 2 किलो है ये। पहले क्योंकि अभी ये कोरोना वायरस का चक्कर हुआ पड़ा है, तो मैं इसको गर्म पानी से धोऊंगी। तो गर्म पानी से धोने से पहले इसमें क्या करना है, हम थोड़ा सा इसके ऊपर नमक डालेंगे। क्योंकि अभी काफ़ी लोग चिकन और मटन को खा नहीं रहे हैं, लेकिन खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरे घर में लगातार बन रहा है तो हम लोग खा रहे हैं इसको। अब मैंने यहाँ पे लिया है गरम पानी, और गरम पानी से हम इसको अच्छी तरह से साफ करेंगे। तो 2 बार मैंने गरम पानी से धो लिया, अब एक बार मैं इसको नॉर्मल टूटी के पानी से धोऊंगी। देखिए, आप जब भी चिकन ले तो जिसके पास लाइसेंस हो उससे ले, मीट ले या मुर्गा ले, जो भी ले तो वहां से ले, और घर में लाकर अच्छे से पहले उसको सफाई करें। अब ये देखिए दोस्तों, KFC चिकन बनाने के लिए, फ्राइड चिकन बनाने के लिए हमें क्या क्या चीजें चाहिए देख लेते हैं पहले एक बार। यहाँ पर मैंने ये कॉर्नफ्लावर लिया है, 1 कटोरी मैदा, 1 कटोरी चावल का आटा, ये तीनों चीजें मैंने बराबर मात्रा में ली है। यहाँ पर ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये जीरा और काली मिर्च का पाउडर है 1 चम्मच। सॉस ली है मैंने टमाटो सॉस, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार, ये गार्लिक पाउडर है, और हल्दी लेंगे आधा चम्मच। और यहाँ पर लिए मैंने 5 अंडे, और ये बनाना शुरू करते हैं। पहले मैरिनेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमने ये चिकन ले लिया है। चिकन पे क्या करना है, जो लेग पीस है, लेग पीस पे हम पहले कट लगाएंगे, थोड़ा थोड़ा 2-3 कट, गहरे कट, इस तरह के 1 कट और लगा, हाँ। तीन कट लगाने हैं आपको, जिससे क्या होगा, जो भी हम मसाला इसके अंदर डालेंगे वो पूरा अच्छे से इसके अंदर पूरा फ्लेवर आएगा। तो सारे लेग पे हम पहले कट लगा लेंगे। चलिए, चिकन में तो मैंने कट लगा लिया है, और बाकी की चीजें हम मिला लेते हैं। तो यहाँ पर ये ले रही हूँ मैं मैदा, चावल का आटा, तीनों चीजें मैंने बराबर मात्रा में ली है। अगर थोड़ा बहुत कम भी पड़ेगा तो हम और ले लेंगे, वैसे कम नहीं पड़ेगा। और इसके अंदर मैं डालूंगी नमक। नमक का ध्यान रखना है, नमक हमें 2-3 बार मिलाना है, तो नमक का हमें पूरा ध्यान रखना है कि नमक कितना डालना है। इसके बाद हम लेते हैं चिकन। चिकन पे मैं डालूंगी जीरा और काली मिर्च का थोड़ा सा पाउडर, क्योंकि हम इंडियंस लोग हैं तो थोड़ा सा हम लोगों को क्या होता है कि थोड़ा सा स्पाइसी ज़्यादा पसंद होता है, ख़ास तौर से दिल्ली वालों को तो स्पाइसी खाना बहुत पसंद होता है। तो इसके ऊपर मैंने थोड़ा काली मिर्च और जीरा का पाउडर डाला है, और थोड़ा सा मैं नमक डाल दी हूँ। इसलिए मैंने पहले ही बोला है कि आप नमक का ध्यान रखिएगा कि नमक हमें 2-3 बार डालना है, तो नमक का खास तौर से ध्यान रखिए। और ये अदरक और इसका अदरक और हरी मिर्च का जो पेस्ट बनाया था, ये भी मैं इसके ऊपर डाल दी थोड़ा सा, आधा हम बाद में यूज करेंगे। अब हमें इसको मिक्स करना है। अब इसके ऊपर ये कि 2 लेमन जूस, नींबू का रस, ये भी हम डाल देंगे। थोड़ा सा ये फूड कलर है, ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना ऐसे ही बना सकते हैं। अब मैं इनको क्या करना है, हमें इनको हाथों से अच्छे से मिक्स करना है, इस तरह से। और ये देखिए हो चुका है। अब हम अंडे ले लेते हैं।
यहाँ पर ये मैंने 5 अंडे फोड़ लिए हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, ये सारी चीज़ें जो इसके अंदर मिलाएंगे, लहसुन का पाउडर, गार्लिक पाउडर, लाल मिर्च, आप ये जो मसाले मैं इसके अंदर डाल रही हूँ आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं 1 चम्मच से थोड़ी ज़्यादा मिर्च ले रही हूँ। जीरा और काली मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, और ये जो हमने बनाया है अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार। नमक में थोड़ा कम ही डालूंगी क्योंकि मैंने दोनों चीज़ों में नमक डाल दिया है। एक बार ट्राई कर लेंगे, अगर नमक कम लगेगा तो हम दोबारा से मिला सकते हैं। सॉस 2 चम्मच, सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। देखिए जो बाजार का मिलता है वो इतना स्पाइसी नहीं होता, लेकिन अगर हम घर में बना लें तो अपने हिसाब से तो बना ही सकते हैं। क्योंकि जो बाजार का हम लाते हैं, बच्चे लाते हैं मेरे, तो वो स्पाइसी नहीं होता। वैसे बहुत अच्छा होता है पर उसमें स्पाइसी नहीं होता, बिल्कुल भी मिर्च मसाले नहीं होते। तो मुझे कितनी बार वो पसंद नहीं आता था, तो मैंने अपने बच्चों को बोला मैं अपने हाथ से तुम्हें बना के खिलाऊंगी थोड़ा सा चटपटा। तो इन चीज़ों को हम देखिए इस तरह से मिक्स कर लेंगे पहले अच्छी तरह से। तैयार हैं। अब हमें क्या करना है, पहले एक एक लेग को लेंगे, इस तरह से इसके अंदर डिप करेंगे अच्छी तरह से। आप कोई चम्मच या इस तरह की कोई पकड़ ले सकते हैं, जिससे क्या है कि एक्स्ट्रा जो भी है इसके अंदर वो निकल जाए। और हमें क्या करना है, इसको मैदा के अंदर डालना है इस तरह से, कोटिंग करनी है इसके ऊपर अच्छी तरह से। इसको इस तरह साइड से रखते हैं, करना शुरू कर देते हैं। मैंने गैस पे तेल गर्म होने के लिए रख दिया है, और तेल को बहुत ज़्यादा हाई नहीं गर्म करना, नॉर्मल गर्म करना। ज़्यादा हाई में जाते एकदम से जल जाएगा ये, तो हमें नॉर्मल तेल गर्म करना है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए मैंने तेल मीडियम गरम कर लिया है, और एक एक पीस को मैं इसके अंदर आराम से डालती जाऊंगी। आप ध्यान दीजिएगा किस तरह से मैं डाल रही हूँ, इस तरह से डालना है। एक और आ जाएगा इसके अंदर, ये छोटे वाले भी इसके अंदर बीच में मैं लगा देती हूँ। और अभी हमें इसे बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है, बिल्कुल भी कुछ नहीं करना, बस ऐसे ही रहने देंगे। एक कोई चम्मच लेंगे और जिससे इस तरह से तेल हमें इनके ऊपर डालना है, और हमें बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। 1 मिनट तक तो हमें इसको बिल्कुल छेड़ना नहीं है, बिल्कुल भी। ये देखिए इस तरह से डालेंगे ऑयल। चलिए इसको पलटते हैं अब। एक एक पीस को आहिस्ता से इस तरह से पलटना है, और गैस हमें धीमी रखनी है, वरना क्या होगा कि ये ऊपर से तो सारा करारा हो जाएगा, पक जाएगा। आपको लगेगा कितना अच्छा बन गया है, पर अंदर से खराब हो जाएगा, बिल्कुल भी नहीं गलेगा। इसलिए जल्दबाजी बिल्कुल ना दिखाए। जितना टाइम अगर ऐसे लगे, थोड़ा सा टाइम और जितना देर होगा उतना मज़ा, इसकी भूख जो हमें ज़्यादा हो जाएगी ना। इस तरह से हल्का हल्का चलाना है इसको, और जब हमें लगे कि ये पक गया होगा, अंदर से गल गया होगा, उसके बाद हम निकाल लेंगे। अच्छी तरह से मैंने फ्राई कर लिया है और ये पक चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। इस तरह से निकालेंगे कि इसका ऑयल अच्छे से निकल जाए। ये देखिए दोस्तों, पूरा KFC वाला
चिकन फ्राइड बन के तैयार है और आप घर में ज़रूर बनाएं। और मैं क्या बोलूँ, ये कैसे बना, ये बहुत ही ज़बरदस्त बना। मैं आपको एक दिखाती हूँ किस तरह से बना। ये अंदर से भी पूरा पक चुका है। अभी ये गरम बहुत है, कैसे दिखाऊँ। ये देखिए, ये जो सीन है इसका अंदर का, वाओ। अभी बहुत गर्म है, मेरा हाथ बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है। और आप अपने घर में बनाएं, खाएं, अपने बच्चों को खिलाएं। मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ। थैंक यू।